ठुकरा के उसने मुझे कहा कि मुस्कुराओ, मैं हंस दी। आखिर सवाल उसकी खुशी का था। अम्मा से जागे सुबह, अम्मा से ही शाम, अम्मा से जागे सुबह, अम्मा से ही शाम, अम्मा के ही संग बसे घर में चारों धाम जी, मेरे घर में चारों धाम। आप अपनी माँ के सम्मान में ताली बजाएं। आपकी श्रद्धा उन तक पहुंचे, वो यदि यहाँ है और यदि वो यहाँ नहीं है तब भी। दो दोहे और मैं माँ के लिए पढ़ के अपने मूल काव्य पाठ पर आती हूँ कि छोटों को आशीष दे। आप देखिए, माँ चाहे जिसकी हो, आप उनसे मिलेंगे तो आपको यही लगेगा कि ये मेरी माँ है, मेरी माँ में और इनमें कोई अंतर नहीं। यही माँ का मूल स्वभाव होता है कि वो जगत भर की माँ हो जाती है। छोटों को आशीष दे, करे बड़ों का मान, छोटों को आशीष दे, करे बड़ों का मान, सबके होठों पर सजे अम्मा से मुस्कान जी, मेरी अम्मा से मुस्कान। एक चीज और है, मेरे बच्चे भी ये बात कहते हैं, मैं अपनी माँ से कहती हूँ, और आप लोगों ने भी ये चीज महसूस की होगी। वो मैं कहती हूँ, यदि सच हो तो मुझे सूचित करिएगा। आपकी तालियां घनीभूत होकर पहुंचे कि अम्मा के दिन रात क्या, अम्मा के दिन रात क्या, बस है इतना याद, अम्मा के दिन रात क्या, बस है इतना याद, जागूं तो जगती मिले, सोती मेरे बाद हमेशा, सोती मेरे बाद। मुक्तक सुना देती हूँ, उसके बाद एक रात गीत सुना दूंगी, पढ़ती हूँ, सुनिएगा। स्वागत, अभिनंदन। ऐसा बोलो कि गीत हो जाए, ऐसा बोलो कि गीत हो जाए, राधा रानी सी प्रीत हो जाए। आप जहां जहां अच्छा लगे ताली बजाकर मुझे सूचित करते रहें। वाह वाह। ऐसा बोलो कि गीत हो जाए, राधा रानी सी प्रीत हो जाए, बन के मीरा पीऊं जहर मैं भी, बन के मीरा पीऊं जहर मैं भी, कोई कान्हा समीत हो जाए, समीत हो जाए। तुम्हारे प्यार के किस्से मेरी कविता सुनाती है, तुम्हारी याद में पायल विरह के गीत गाती है, तुम्हारे साथ गुजरे पल भुलाऊं तो भला कैसे, तुम्हारे प्यार की खुशबू मेरी सांसों से आती है, तुम्हारे प्यार की खुशबू मेरी सांसों से आती है। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई पुस्तक पुरानी सी कभी जब हाथ आती है, वो पहले प्यार की मीठी चुभन मुझको सताती है, मेरी जादू भरी आंखों में महके स्वप्न जब तेरे, जो तूने रूह पर दे दी निशानी याद आती है, जो तूने रूह पर दे दी निशानी याद आती है। हम अक्सर कहते हैं वो बहुत याद आता है। क्यों याद आता है, मैं वजह पहुंचाती हूँ, सूचित करती हूँ, सुनिएगा। मेरी हर सांस हर धड़कन में जिसका नाम आता है, मेरे लब पर सिवा उसके यूं किसका नाम आता है। ये आजकल एक फैशन हो गया, लड़कियां अपने वो साथी जो होता है, पति या ब्याह से पहला सगाई हो जावे तो मंगेतर, और वो सगाई भी ना हो तो बॉयफ्रेंड, उनको
वो बाबू सोना जानू और पता नहीं क्या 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 बुलाती हैं। हमारी माओ ने भी कभी हमारे पिताजी को नाम से नहीं बुलाया। तो क्या वजह है, ये सब ऐसा क्यों कहना पड़ता है कि कपिल का पापा ठी आ जाओ, ऐसे क्यों बुलाना पड़ता है? मैं वजह बताती हूँ, सूचित करती हूँ। वजह सच्ची हो तो मुझे बताइएगा। स्वागत। मेरी हर सांस हर धड़कन में जिसका नाम आता है, मेरी हर सांस मेरे लब पर सिवा उसके यूं किसका नाम आता है। बड़ों से ये सुना है नाम लो तो उम्र घटती है, महज इस बात से चुप हूँ कि उसका नाम आता है। वाह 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 दीपिका जी, वाह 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 वाह। महज इस बात से चुप हूँ कि उसका नाम आता है। एक राज की बात बताओ, आप अपने लोग हो इसलिए बता रही हूँ कि जो मैं हूँ करती हूँ ये जगत प्रसिद्ध है वैसे तो, लेकिन इसका कारण ये है कि आपके आसपास बैठे हुए लोगों को ये समझ में आ जाएगा। अगर मेरी हूँ पे आप ताली बजाएंगे तो उनको लगेगा कि आपको कविता की समझ है। तो आप अपनी समझदारी का परिचय दीजिए और समझ में कहीं आवे ना आवे तो भी आपने ताली बजानी है। आने बहुत तो समझ में आ रही है और बहुत अच्छा लग रही है। ऐ शांतिलाल जी मायत है, ऐ उम्र में यहाँ ताली बजा रही है, कोई बाई सुंदरकांड को पाठ कर रही हो नेट पढ़ती हूँ। बरसती बारिशों की मैं नदी बन कर के बहती। क्या बात है। बरसती, ये बहुत पुराना मुक्तक आज याद आ गया, मैं सुना रही हूँ जी। कि बरसती बारिशों की मैं नदी बन कर के बहती हूँ, मैं अपनी उम्र की दीवानगी दिन रैन सहती हूँ। मुझे इतना बता दो कब कहोगे ऐ मेरे दिलबर तुम्हें मुझसे मोहब्बत है, ये सुनने को तरसती हूँ। तुम्हें मुझसे मोहब्बत है ये सुनने को तरसती हूँ। वाह, बहुत बहुत धन्यवाद। आपके मजे और आनंद के लिए ही कपिल जी ने इतना खर्चा किया है आज। जी अनिल जी भाई साहब का आदेश है, मैं पढ़ती हूँ कि ठुकरा के उसने मुझे कहा कि मुस्कुराओ। ठुकरा के ठुकरा के उसने मुझे कहा कि मुस्कुराओ, मैं हंस दी, आखिर सवाल उसकी खुशी का था। तालियां आपकी बड़ी होनी चाहिए, किसी बड़े व्यक्ति के कहने से मैंने ये शेर सुनाया है। मैं 4 पंक्तियां और पढ़ती हूँ, आप तक पहुंचाती हूँ कि इसे तो पूरा करो। किसी वो शेर था। भूल गए क्या? हाँ असल में वही बात है। हाँ मैंने वो खोया जो मेरा था ही नहीं। ठुकरा के उसने मुझे कहा कि मुस्कुराओ, मैं हंस दी, आखिर सवाल उसकी खुशी का था, और मैंने खोया वो जो मेरा था ही नहीं, उसने खोया वो जो सिर्फ उसी का था, उसने खोया वो जो सिर्फ उसी का था। पढ़ती हूँ, अच्छा लग रहा है तो थोड़ा आपका आ भी उठे, तालियां तो अच्छी बजा रहे हैं, थोड़ा शोर भी मंच तक आना चाहिए। किसी की राह में सब जिंदगी के दाम हारे हैं, किसी की राह में मिलन की चाह में चलते नदी के 2 किनारे हैं। क्या बात है। आप तैयार रहिएगा कृष्णा विहार कॉलोनी वालों। किसी की राह में सब जिंदगी के दाम हारे हैं, मिलन की चाह में चलते नदी के 2 किनारे हैं। धरा के पास में आकाश सारा आ नहीं सकता, मगर फिर भी हमारी आंख में सपने तुम्हारे हैं, मगर फिर भी हमारी आंख में सपने तुम्हारे हैं। अब आप हुए एकदम बिल्कुल ठीक लेवल में। 4 पंक्तियां और पढ़ती हूँ मैं। वो मुक्तक उस वक्त मेरे दिमाग से निकल गया था जी। कि वो बाबूजी ने जब माँ को देखा होगा तो क्या सोचा होगा। मैं पढ़ती हूँ। तुम्हारी बात में जादू नयन वा चाल लगते हैं। वाह करिए। वाह वाह वाह। तुम्हारी बात में जादू नयन वा चाल लगते हैं, तुम्हारे बिन मुझे
सब जंजाल लगते हैं। मैं अपने प्रेम को आकार देने में झिझकती हूँ, जरा सी बात कहने में हजारों साल लगते हैं, जरा सी बात हजारों साल लगते हैं। सांची का निहाल होगी आज तो मैं गीत सुना दूं। स्वागत, इरशाद। आजकल अभी एक नया गीत पढ़ रही हूँ, वो गीत मैं आपको सुनाती हूँ। गीत की भूमिका ऐसे है कि शादी हुई लाड़ी की, मतलब ससुराल आ गई, लेकिन पतिदेव की बड़ी नौकरी, बड़ा बिजनेस जाना अपने कपिल, ठीक है। तो ये रहे शहर में और बींदड़ी रहे गांव में, दूधू में रहे बींदड़ी, और ये जाने जयपुर से भी आगे कट्ठे रहे। अब क्या है कि वो संकोच में है, लाड़ी कह नहीं सकती कुछ, किससे कहे, लेकिन उसके मन में जो भाव उठ रहे हैं वो भावों को मैंने गीत का स्वरूप दिया है। स्वागत। वो गीत मैं आप तक पहुंचाती हूँ, सुनिएगा। विषय बहुत प्यारा। पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। आप पहली बार सुन रहे भाई साहब? पहले से ही दूर, पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। उस पर मौन तुम्हारा प्रियवर खलता है मेरे मन को। पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। पहले से ही दूर शहर है। जहां देखिए अपने को अच्छा लग रहा है, सब एक साथ बजाओ ताली ऐसे, जैसे पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। उस पर मौन तुम्हारा प्रियवर खलता है मेरे मन को। पहले से ही दूर शहर है। अब बंद सुनिए और जहां से लगता है वहां से मेरे साथ हो जाइएगा कि फेरे साथ अगर स्वीकारे मुझको भी स्वीकार करो। ब्याह के लायो भाई कि फेरे साथ अगर स्वीकारे मुझको भी स्वीकार करो। और रूप की कोरी गागर इसको अंगीकार करो। फेरे साथ अगर स्वीकारे मुझको भी स्वीकार करो। और रूप की कोरी गागर इसको अंगीकार करो। उड़ा के निंदिया बना लिया मेरी आंखों के कंचन को। पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। उस पर मौन तुम्हारा प्रियवर खलता है मेरे मन को। पहले से ही दूर शहर है। होते जो तुम पास मेरे तो हो जाती मतवाली सी। रात प्रतीक्षा की डसती है जैसे नागिन काली सी। होते जो तुम पास मेरे तो हो जाती मतवाली सी। राह कहो कितनी तकनी है, राह कहो कितनी तकनी है, तुम बिन सूने आंगन को। पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। उस पर मौन तुम्हारा प्रियवर खलता है मेरे मन को। पहले से ही दूर शहर है। प्रेम में बहुत शुक्रिया। प्रेम में अक्सर व्यक्ति चांद तारे तोड़ कर लाने की बातें करता है, लेकिन मैं क्या चाहती हूँ, मुझे चांद तारे नहीं चाहिए। क्या चाहिए? कहने का अंदाज और भोलापन अच्छा लग जाए तो मुझे सूचित करिएगा। सुनिएगा भाई साहब, क्या चाहिए सुनिएगा। मतलब मुझे लगता है ऐसी डिमांड नहीं की होगी किसी ने कि या तो मेरे पास आओ या कर दो निकट शहर मुझसे। वाह क्या बात है। कि या तो मेरे, कोई बोले चांद तारा तोड़ लो, नहीं जावे भाई, चांद तारा नहीं जावे तो शहर या थोड़ा सा खिसका दे, ठीक है। कि या तो मेरे पास आओ या कर दो निकट शहर मुझसे। सुधियों पर पहरे नहीं लगते, कटते नहीं पहर मुझसे। या तो मेरे पास आओ या कर दो निकट शहर मुझसे। सुधियों पर पहरे नहीं लगते, कटते नहीं पहर मुझसे। स्वप्न सुहाने संजो संजो कर, स्वप्न सुहाने संजो संजो कर काट रही हूँ सावन को। पहले से ही दूर शहर है, विरह जलाए है तन को। उस
ही दूर शहर है।